तो हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं उमा शंकर और आप देख रहे हैं हमारा यूएस टेक चैनल। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये हमारे पास है सैमसंग गैलेक्सी A05 फोन। ऑलरेडी हमने इसको खोल के रखा हुआ है और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम थी रिंगर की। इसमें रिंगर जो है वर्क नहीं कर रहा था। जब हमने इसको रिंगर को मल्टीमीटर से चेक किया तो रिंगर जो है सही था और इसके बावजूद भी ये वर्क नहीं कर रहा था। तो हमने एक ट्रिक का यूज किया है और जंपर लगा के इसकी प्रॉब्लम का हमने जब सप्लाई नापा तो हमें लगता है कि इसका जंपर लगाने से वर्क हो जाएगा। तो किस तरीके से आपको जंपर लगाने हैं वो हम आपको बताएंगे। तो उससे पहले हम आपको चेक करा देते हैं कि इसका रिंगर जो है प्रॉपरली सही है, वर्किंग कंडीशन में है। देखिए तो इसका रिंगर सही है, लेकिन इस फ़ोन में वर्क नहीं कर रहा था। इस वजह से हमने इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए हम अभी इसमें 2 जंपर लगाएंगे, एक साइड में। और इसके बाद देखिए परफेक्टली सॉल्यूशन हम आपको इसी वीडियो में करके दिखाने का प्रयास करेंगे। तो हमने अभी इस तरीके से 2 जंपर लगा दिए हैं, जो कि आप देख सकते हैं, जो कि एक साइड लगा हुआ है। ठीक है, तो अब हम इन जंपर को रफ कर लेंगे ताकि दूसरी जगह लगाने में हमें आसानी रहे। और जंपर लगाने के बाद हम आपको टेस्टिंग कराएंगे कि हमारा जो जंपर जो है वर्किंग कंडीशन में है, कि अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे हमने एक साइड 2 जंपर लगा दिए हैं। ठीक है, और ये जंपर जो है अब हमको लगाना है यहाँ पे। तो चलिए हम लगा लेते हैं। इसके बाद सीधा आपको टेस्ट करा देंगे और आपको चेक भी कराएंगे कि हमने जंपर कहाँ पे लगाए हैं। और ये जंपर देख सकते हैं आप कि यहाँ पे 2 कंपोनेंट थे, ये 2 रजिस्टर हैं, एक ये और एक ये। तो कोई भी जंपर किसी भी साइड लगा सकते हैं, एक आपको लगाना है। तो आप देख सकते हैं ध्यान से कि यहाँ पे हमने दोनों कंपोनेंट लगा दिए हैं। अब टेस्टिंग की बात करें तो टेस्टिंग भी कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे स्पीकर वर्किंग कंडीशन में है। ठीक है, तो इस तरीके से आप मात्र अगर आपका रिंगर वर्क नहीं कर रहा है, रिंगर ठीक है, तो आप इसी तरीके से इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों जंपर लगाए हुए हैं और यहाँ पे दोनों जंपर लगे हुए हैं। स्पीकर वर्किंग कंडीशन में हो गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार। तो सैमसंग गैलेक्सी A05 फोन था ये।